जो चोर गाड़ियों को चोरी करके ले जाते हैं, आज उनके गाड़ियों का पापड़ बनेगा। आओ देखते हैं कौन सी गाड़ी चोरी की है। लगता है यही वाली गाड़ी चोरी की है, लेकिन उसे देखने से पहले बेटे पेपर का दिन चालू हो गया। आज मुझे इग्नोर नहीं करना। आज तू लाइक सब्सक्राइब कर और कमेंट में मेरा नाम लिख। तू पेपर में पास हो जाएगा। और इसका तो पापड़ बन ही गया।